अभी मुझे जान परिचय नहीं मिलते हैं दोस्तों, ऐसी घूमते रहती हूँ। जैसे बोली वैसे कोई ही मिलता पीछे ही से नहीं आ है। गया था एक आदमी। आप अभी दोस्तों आ गए हैं फूल का गुलदस्ता के पास। आप लोग देख सकते हैं, अगर कोई देता तो बहुत ही अच्छा होता, बट देने वाला कोई नहीं है। तो दोस्तों बारिश में भी मज़ा आ रहा है भींग भींग के घूमने के लिए। ज़्यादा बारिश नहीं हो रहा है ना, ऐसे अनुभव हो रहा है ना कि जैसे कि लंदन में घूम रहे हैं। जो हाँ दोस्तों, फिर से एक न्यू ब्लॉग में स्वागत है आप सबों को। आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ बिल्कुल अच्छे होंगे, और मैं भी मस्त हूँ दोस्तों। और आप लोग देख सकते हैं अभी मैं घूमने आई हूँ बाहर में। हाय दोस्तों, आज हम लोग को ना कमर्शियल ट्रिक मार्केट, शिवाजी मार्केट जाना था, बट हुआ नहीं गाइस। आज ना बारिश आ रहा था, रूम में थे उस टाइम, और इधर बाहर निकले तो बारिश रुक गया। ऐसा है बारिश यहाँ का। जब जाने का सोचे तो बारिश आने लग गया, निकल गए तो बारिश नहीं हो रहा, अभी धूप पड़ रहा है। शिवाजी मार्केट एक ही बार लास्ट बार जाना है, अब घर जाने के टाइम ही जाएंगे। आज नहीं हुआ जाना। तो कौन कौन गए हैं आप लोग बैंगलोर का शिवाजी मार्केट, बताइएगा ज़रा मुझे भी। अभी मुझे जान परिचय नहीं मिलते हैं दोस्तों, ऐसी घूमते रहती हूँ। कोई मिलता ही नहीं है, कोई जान पहचान मिल जाए बोलती हूँ, बट कभी ऐसा मिले नहीं है मेरे साथ कोई मेरा जान पहचान। और अभी दोस्तों आ गए एक साड़ी के दुकान में। बहुत बड़ा साड़ी का दुकान है। यहाँ ब्लाउज देखना था, रेडीमेड ब्लाउज। आप लोग देख सकते हैं, यहाँ है तो बहुत ही अच्छा है, बट इतना महंगा है ना गाइस, क्या बोलूं। एक ब्लाउज को 4000 बोला यार, मेरा दिमाग घूम गया जिसका प्राइस सुन के। और देख सकते हैं यहाँ रेडीमेड कितना कुर्ती है, ये सब भी बहुत महंगा है यार। हम लोग का लेने से तो बाहर का ही, बट देखने आ जाते हैं, कोई बात नहीं। देखने में तो पैसा लगता नहीं, इसका कितना कॉस्टली है ये सब को देखते हैं यहाँ आके। और यहाँ साड़ी भी बहुत ही अच्छा है, पर बहुत महंगा है। सीधे 10,000 से स्टार्ट, 5,000 से स्टार्ट ऐसा है। कांजीवरम साड़ी, बनारसी साड़ी, सिल्क साड़ी, बहुत ही अच्छा साड़ी है। वाह गाइस, देख सकते हैं दोस्तों, यही दुकान में हम लोग घुसे थे। बहुत ही कॉस्टली है। दोस्तों पीछे दिख रहा है ना, वो तनायरा का दुकान में गए थे। इतना महंगा, बाप रे, ब्लाउज देखने गए थे। कितना, एक ब्लाउज का 4000 बोला। जितना साड़ी का रेट नहीं है उतना ब्लाउज का। मर जाएंगे, ऐसा खरीदेंगे तो एक ही दिन में सब। इतना महंगा दुकान है, घूमते हैं जान। अभी दोस्तों हम लोग शिवाजी मार्केट जाने के लिए निकले हुए थे घर से, बट आज हुआ नहीं। जब रूम में थे ना उस टाइम इतना बारिश हो रही है ना कि लगा कि जाने नहीं पाएंगे, और बाहर निकले तभी नहीं आते। अभी दोस्तों हम लोग दूसरा दुकान पे आए हैं, तो देख सकते हैं कितना सुंदर ये ड्रेस लग रहा है। मैं ना ड्रेस में सेट नहीं करती हूँ गाइस, क्योंकि मैं नहाती हूँ ना, इसलिए। ये पिंक कलर का साड़ी दोस्तों मुझे बहुत ही पसंद आया, बट आज मैं घर जाने टाइम कितना डिस्काउंट? अच्छा लगा। कही है प्योर सिल्क, कही है प्योर सिल्क। एक साड़ी के दुकान में घुसे थे दोस्तों, अभी मुझे पसंद आया, बट अभी आज मैं नहीं लूँगी, घर जाने से पहले लेने आऊँगी एक दो वो साड़ी इधर से बैंगलोर से। हमको बहुत पसंद आया वो साड़ी, बट आज नहीं लेंगे। मेरा कलर, मेरा सबसे फेवरेट कलर है पिंक, और पिंक कलर का साड़ी बहुत पसंद आया। बैंगलोर में दोस्तों थोड़ा सस्ता में लेना चाहेंगे तो हम लोग के लिए सबसे बेस्ट है शिवाजी मार्केट और कमर्शियल ट्री, और क्या बोलते हैं एक चिकपेट। वहाँ साड़ी बहुत ही सस्ता में मिलता है, बट मैं गई नहीं हूँ। जाने से पहले एक दिन ज़रूर जाऊँगी मैं चिकपेट मेट्रो से। वहाँ साड़ी सब बहुत सस्ता में मिलता है बोलते हैं। आज मौसम बहुत ही ज़बरदस्त है गाइस, आज घूमने के लिए मज़ा आ रहा है।
ठंडी ठंडी हवा चल रही है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। कमर्शियल ट्रिप जाएंगे बोल के निकले थे, बट ना घर में थे उस टाइम, बहुत ही बारिश हो रहा था, तो ऑटो हम लोग को मिला नहीं उधर जाने के लिए, दूर है ना यहाँ से इसलिए। और अभी बाहर आए तो थोड़ा धूप किया था, बट अभी तो क्या क्या दिख रहा है। ऐसे मौसम में कोई दोस्त मिल जाते ना तो बहुत ही अच्छा लगता है घूमने के लिए, बट अकेले अकेले घूम रही हूँ मैं बेंगलोर में। ये दुकान जाना है अभी। ये दोस्तों आप लोग देख सकते हैं नेल पेंट एक से एक है, बहुत ही सुंदर। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों एक से लेक यहाँ जूती है, बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे, बहुत अच्छा दिख रहा है। देख सकते हैं इधर बहुत सुंदर सुंदर ड्रेस है। इससे अभी बोले दोस्तों ये 10,000 का है, ये ड्रेस 10,000 का। झुमका झुमका देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ क्या ही सुंदर सुंदर झुमका है। बहुत ही अच्छा है। ये भी दुकान से निकल गए हैं दोस्तों, यहाँ से भी कुछ लेना तो हुआ नहीं हम लोग का, बस ऐसी घुस के देखना और निकल जाना। बेंगलोर में दोस्तों इतना कॉस्टली क्यों है हमको समझ में नहीं आता है। जितना शाम होता है उतना ही ट्रैफिक होता है यहाँ। ये पूरा ये रोड थोड़ा अच्छा है बेंगलोर में, ये 100 फीट रोड है, यही रोड तो हमको चौड़ा लगता है। वाह बारिश आ गया गाइस, छतरी भी नहीं लाए हैं आज भी, भूल कर दिए छतरी लाने के लिए। देख सकते इधर इतना ट्रैफिक लगा हुआ है। स्टार्ट हो गई बट थोड़ा थोड़ा आ रहा है, जैसे कि लंदन यूरोप जैसे होता है ना फुहारा वाला, वो वाला बारिश गिर रहा है। अब गाड़ी का कुछ की निकल रही है, सब छतरी पकड़ के आए हैं, हम लोग छतरी लेके नहीं आते हैं, कभी भी आ जाते हैं वैसे ही। और बेंगलोर का तो मौसम ऐसी ही है, सुबह में देखे जब निकले थे वही टाइम आप लोग को बताएं कि धूप कर रहा है, और अभी बारिश स्टार्ट। क्या पता नहीं, 12 नहीं 100 फीट रोड ही है। ये रोड कितना दूर से आया है, इतना चौड़ा। में चलते हैं, उधर वो है। बारिश ज़्यादा तो नहीं आ रहा है भीगने जैसा, बस ऐसी थोड़ा थोड़ा फुहारा वाला, इसलिए घूम सकते हैं इतना बारिश में। तो दोस्तों आ गए हैं फूल का गुलदस्ता के पास, आप लोग देख सकते हैं, अगर कोई देता तो बहुत ही अच्छा होता, बट देने वाला कोई नहीं है। फूल देने वाला देख सकते कितने सुंदर सुंदर। तो दोस्तों बारिश में भी मज़ा आ रहा है, भीग भीग के घूमने के लिए। ज़्यादा बारिश नहीं हो रहा है ना, ऐसा अनुभव हो रहा है ना कि जैसे कि लंदन में घूम रहे हैं ना। थोड़ा थोड़ा बारिश हो रहा है तो लग रहा है कि लंदन में आए हैं, इंडिया में है नहीं वैसा लग रहा है। ऐसे ही ना बाहर देश में पानी आता है ना फुहारा जैसा, वैसे ही आ रहा है आज बेंगलोर में। कौन सा आम है ये? और ये बैर है, बैर है ना? कितने का ये? और आम कैसे?
20 रुपीज़। दोस्तों वहाँ पीछे में अंकल बैर बेच रहा है और आम आजकल अच्छा लगता है। इधर ऐसी काट काट के बेचते हैं आम, बट मैं तो कभी खाई नहीं हूँ सलाद आम। कसम से यार मज़ा आ गया घूमने में आज। बारिश थोड़ा थोड़ा भींग भींग के, मेरा बाल भी नहीं भींगा है, थोड़ा थोड़ा पानी पड़ा हुआ है बट भींगा नहीं है। अभी थोड़ा ज़ोर से आ रहा है, मुंडी में ना कुछ कुछ हो जाए ऐसा बारिश में। तो दोस्तों बहुत ही अब घूम लिए, थक गए, कुछ तो लेना हुआ नहीं, बस उधर इधर दुकान दुकान जा के निकल के आए, बस कुछ आज लिए नहीं। सोच रहे हैं कि मंडे का दिन जहाँ जाने का था वहीं चलेंगे, है ना। आज हुआ नहीं तो क्या करेंगे। मांग रही है, दे रही है, भाग के चल गए। दोस्तों घूमने के बाद अभी आ गए हैं चाय पॉइंट में, चाय पी ले, कभी पीते नहीं है यहाँ जाएंगे। यहाँ मेरा चाय आ गया और देख सकते हैं सैंडविच, चिकन सैंडविच खाते हैं गर्मा गर्म, बहुत टेस्टी है गाइस। मज़ा आ रहा है खाने के लिए चाय के साथ सैंडविच। ठंडा में बारिश में तो चाय पीने का अभी दोस्तों CMH रोड में आ गए हैं, अभी बारिश भी कम हो गया है तभी से, देख सकते हैं आप लोग। बहुत ही अच्छा मौसम भी है, तो बारिश भी रुक गया है, काफ़ी अच्छा लग रहा है घूमने में। आज ऐसे मौसम में ना बहुत अच्छा लगता है बैंगलोर में घूमने। अभी रूम पैदल ही जाएंगे, ऑटो करके नहीं जाएंगे, बहुत ही सामने है यहाँ से, नज़दीक चलते चलते जाएंगे। CMH रोड दोस्तों क्रॉस मार रहा है, बहुत ही बड़ा है, CMH रोड का है ये। तो चाय पीने के बाद सीधे निकल गए हैं पैदल पैदल और अभी आ गए हैं मेट्रो स्टेशन, इंदिरानगर मेट्रो स्टेशन के नीचे में। आप लोग को दिखाती हूँ मैं बाइक साइड से, या तो ऐसे ही देख सकते हैं। बारिश अभी रुक गई है, बारिश नहीं हो रही है। मेट्रो स्टेशन से मेरा रूम नज़दीक होता है, इसलिए मैं पैदल ही यहाँ से आती हूँ, सामने है। तो गाइस आज मैं बहुत घूमी, ठंडा ठंडा बारिश का मज़ा लेते हुए, बट कुछ खरीदी नहीं, बस घूमने के लिए गई थी मैं। तो आप लोग को कैसा लगा मेरा व्लॉग वीडियो? अगर आप लोग को पसंद आया तो प्लीज़ आप लोग ज़रूर से ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिएगा। आप लोग को मैं ऐसे ही बेंगलोर का एक हर न्यू वीडियो दिखाते रहूँगी। तो आज के लिए इतना ही रहेगा दोस्तों, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय सबों को।